सो दिक्कत पता क्या आ रही है अभी इसमें, इसका जो लॉक होता है ना भाई, लॉक ही नहीं है भाई चैन में, ना इसमें ना उसमें। ये प्रोजेक्टर वाला बोल्ट है, होगा खत्म, खराब होगा बिल्कुल। आग लग रहा है, चढ़ गई पूरी पैड हो गई, नहीं मैं मर रही है पूरी। टूट जाते जल्दी। बोल्ट है ना भाई ये वाला, यहाँ पे जो लग रहा होगा फ्री, मैंने लगवाया था देसी, वो निकल गया था वहाँ से। अगर हो सके तो एक्सरे मंगवा लियो भाई, पैसे मैं दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो पूरा ही खराब हो गया, बोल्ट जो फंस गया है, ठीक है, फ्री होगा पूरा, वो एक ही जगह पे घूम रहा है, बाहर नहीं आ रहा है। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। सो राम राम सभी को, करते हैं न्यू ब्लॉग की शुरुआत। सो गाइस, आज मैं जा रहा हूँ भाई अपनी बाइक का चैन सेट चेंज करवाने के लिए, और डिटेल में आप लोगों को भाई बता देता हूँ भाई क्या क्या चेंज, मतलब चैन सेट मुझे कैसे पता चल रहा है कि भाई चैन सेट खराब हो गया है। फिर कई लोगों को डाउट होते हैं कि भाई चैन सेट कैसे पता करे कि भाई चैन सेट खराब होने वाला है। तो भाई मैं यही सब कुछ जो भी पॉइंट वगैरह बनते हैं सारे बताते थे कि अभी आप लोगों को बाइक बाहर खड़ी चलते हैं भाई फटाफट से बाइक दिखाते चल के, और चैन सेट कैसे खराब हो रहा है मेरा और क्या दिक्कतें आ रही हैं बाइक में, ये सब बताऊंगा। गाइस सबसे पहले तो ये बता दो कि भाई आप लोगों को पता कैसे करना है कि भाई आप लोगों को जो है चैन सेट जो है भाई वो ख़राब हो चुका है, चेंज होने वाला है। चैन को पकड़ना है, ऐसे खींचना, अगर ऐसे बाहर आ रहा है ना, ऐसे ऐसे होता ही है, अगर ऐसे बाहर खींच रहा है ना तो समझ लेना भाई चैन सेट जो है भाई आपका लूज हो गया, तो ख़राब हो गया, ठीक है। और दूसरा क्या है कि भाई ये जो गरारी है ना आपकी फ्रंट वाली, ये देख लेना भाई बहुत ज़्यादा तिखी तिखी सी हो जाती है, ठीक है। दिखाता हूँ आपको जूम करके मैं, ये देख लो, ये देख लो इतनी ज़्यादा तिखी सी हो रखेगी, तो इसका मतलब ये ना कभी भी टूट टूट सकती है। और सेकंड क्या है, जो मेरा जो पीछे का जो चैन स्पॉट है ना, ये ठीक पड़ा है मेरा, ठीक है, बट फ्रंट वाला ख़राब हो गया, इसकी वजह से मुझे पूरा चैन सेट जो है चेंज करवाना पड़ रहा है, ठीक है। और थर्ड क्या है कि जो लास्ट टाइम मेरा जो ऋषिकेश से वापस आता टाइम जो क्रैश हुआ था ना, उसमें ना भाई जो इंजन से रिलेटेड इंजन और चैसिस को जोड़ते हैं ना नट बोल्ट, वो कोई बोल्ट ना हिलने लग गया है, ठीक है। एक तो ये वाला बोल्ट जो है, ये कल संडे राइड पे गया हुआ था मैं, तो ये खुल के गिर गया था, तो आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रहा है, ये वाला इरिटेटिंग आवाज़ कर रहा है, तो इसको भी ठीक करवाना जाके वासल वगैरह। दूसरा ये जो बोल्ट है ये वाला भाई, ये भी थोड़ा सा चेंज करवाना पड़ेगा, क्योंकि ये वाले बोल्ट लगने हैं, क्योंकि मुझे मिला नहीं था, तो मैंने टेम्परेरी ये वाला लगा रखा है अभी फिलहाल के लिए। बाकी चलते देखते भाई, मिल जाएगा तो अपने लिए बढ़िया है, ठीक है। बाकी तो भाई जो भी होगा ना भाई, अभी एक ना आवाज़ आ रही है इसमें से, बाइक में से, अब मुझे पता नहीं है, अपना भाई बोल रहा था कि चैन सेट की आवाज़ आ रही है, बट मुझे लगता है ना भाई वो तो इंजन वाला बोल्ट है ना भाई, उसी की आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो चलते भाई दिखाते हैं, और आप लोगों को सुनाऊंगा, मैंने गोप्रो में लगा रखा है, इसीलिए लगाया था कि मैं आप लोगों को ना आवाज़ सुना सकूँ कि आवाज़ कैसी आ रही है, बहुत ज़्यादा इरीटेटिंग आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो चलते भाई फटाक से, और आपको मतलब बाहर रोड पे सुनाऊंगा कि भाई आवाज़ आ कैसे रही है। जैसे रेस दे रहा हूँ या फिर रेस छोड़ रहा हूँ ना मैं, तो आवाज़ देखो भाई कैसी आ रही है। आवाज़ सुनो, आवाज़ ना बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो रही है। हाँ बोल रहे गाइस, ये है अपना चैन सेट ड्यूक 250 का, इधर चेक करो फिर, ठीक है। खोल लेंगे भाई, दीपक खोल भाई, अब तू ही खोलेगा ये। So guys, हम दीप के साथ आ चुके हैं लोलन का लेके। चल अभी देखिए, अभी बोलो जय श्री जय श्री राम। पैक है, पैक है, बहुत पैक है। इसके अलावा आज खोला तक भी मैंने नहीं यार। इसके अलावा आज तक मैंने और कोई सील नहीं तोड़ी। हम तो सारी सील टूटी हुई मिली है। धंधे किसे हैं इसके, तो बहन दीप के हाथ लग गए। अरे भाई दांत सही है, सही बढ़िया, ठीक है, बढ़िया है। दीप के हाथ लग गए। छोटे वाली गरारी का है। इसके अंदर ही है ना वो, इसको नहीं खोल रहे यार, खोलना चाहिए इसको अब तो डलवानी है, तो खुलवानी तो पड़ेगी। और क्या, खिलवाड़ी तो पड़ी। अब मैंने खोल के डलवानी। हाँ खोल। बहन की भाई, ओ भाई साहब चेन कितनी प्यारी है भाई, कितनी क्लीन है भाई चेन एकदम। ये भाई चैन सेट, इस गरारी की ओ भाई। इस गरारी की वजह से पूरा चैन सेट चेंज करना पड़ रहा, पता खत्म होगी ना गरारी तेरी वाली? आधी घंटा तेरे को कितनी वो है वैसी हो गई, दिखती है तेरी फ्रंट से? आ जा इधर से देख, और भाई कितनी सी रहेगी ना,
शार्प कितनी होगी है भाई शार्प बहुत हो रखी है ना, शार्प की वजह से मेरे को चेंज करवानी पड़ रही है। और आवाज़ पता कैसे तो गाइस अब चेकआउट करो भाई, जो दांत अब कितने ज़्यादा घिस रखे हैं। सो राइट गाइस, ये गरारी देखो भाई, ये है भाई जो पूरी ख़राब हो रखी है। देख रहे हो कितने छोटे दांत हो गए, कुछ कुछ तो बहुत ज़्यादा छोटे से हो रखे हैं, देख रहे हो टूट ही गए भाई। क्या भाई दांत ही नहीं है, वही नहीं है क्या? दांत नहीं होता लोग। अरे लॉक भाई सारा ठीक बार है। बार दांत बोल पता ना कैसा लोग होता है विकास तुझे? हाँ इतना होता है। कैसे खोलने कितना कैसा सो होता है कि होता है कि का। अरे वो एक साइड से निकलता है भाई। ठीक है साढ़े R15 थोड़ी है ले रहा मैं, 250 है दफ्ती थोड़ी है। R15 थोड़ी ले रहा मैं अब फिर क्या करें, पूरा खुले से भाई। लगा भाई अब तो लगा तू फरसा है सही में भाई जो किसी को मार दे दो भैया गुरु माफ करते भैया मेरे मुंह पे। देखो भाई दोनों में ये नया है और ये पुराना है, देख रहे हो आवाज़ कैसी आ रही थी, इसकी वजह से आ रही थी। ये पुराना हो गया भाई, दांत देखो इसके, और ये देखो नहीं होते ना उसके दांत ना एकदम तिखे तिखे नहीं होते, नॉर्मल होते हैं, ठीक है। सो दिक्कत पता क्या आ रही है अभी इसमें, इसका जो लॉक होता है ना भाई, लॉक ही नहीं है भाई चैन में, ना इसमें ना उसमें है। तो अभी क्या भाई स्विंगम खोलना पड़ेगा भाई, अपना भाई है भाई, कुछ ना कुछ जुगाड़ मारेगा इसके ऊपर, ठीक है। बट दिक्कत पता क्या है, इसमें ना भाई लॉक ही नहीं आ रहा भाई किसी भी साइड पे, इसमें ना भाई लॉक ही नहीं है। और जो नमी वाली चैन है, ये न्यू चैन है भाई, इसमें भी कहीं भी लॉक नहीं है, ठीक है। और ना ही इस साइड पे चैन कोई लॉक दे रखा है, लॉक है ही नहीं इसमें। तो अब देख रहे हैं भाई, कुछ तो खोल के जुगाड़ बनेगा अभी इसका कुछ। अच्छा सारी बड़ी बाइक में लोग नहीं आता। ऑलमोस्ट बड़ी बाइक में चैन तो इतनी मोटी आती होगी, इससे भी मोटी भी आती है कुछ। इतनी मोटी आती है, बस ये है कि अपना लोग नहीं आता बड़ी बाइकों की चैन में। बस यही है भाई सीन। फिर मतलब एक लॉक की वजह से देख लो भाई कितना झंझट पड़ गया भाई। ये वाला जो बोल्ट है ना, इसका ना नट गिर गया था, इसका भी, ठीक है। तो इसमें लगा रखा मैंने नॉर्मल वाला नट, ठीक है, उस साइड पे, तो उसको पकड़ना पड़ेगा उसे। तो अभी ना भाई ये पूरा पीस निकाल दिया, ये पूरा पीस निकाल दिया, उधर से भाई ये पूरा इस पॉकेट जो ऊपर का कवर है ना, चैन कवर, ये भी पूरा निकलेगा, ठीक है। और ये वाला वो बोल्ट है जो मैं बोल रहा था ना आपको भाई, ये बाहर आ गया था, ये बाहर आ गया ना, यहाँ चैन में बज रहा था, ये निशान देख रहा है ना, ये ऊपर की तरफ ये जो निशान बज रहे ना, ये उसी बोल्ट की वजह से बज रहे थे इसमें। लो जी लो गाइस, निकाल दिया भाई सारा सामान, ये यहाँ से पूरा बाहर आ गया और चैन वहाँ से बाहर आ रही है। औखा है भाई यार ये ना, सुपर बाइक होगी फिर यार, कंपनी वाले कैसे चेंज करते होंगे, वो भी पूरा स्विंग खोल देते होंगे वो तो पूरा। फिर चैन भी ख़राब हो गई थी, इसके जो छर्रे थे ना भाई वो भी घिस गए थे पूरे। और ये आ रही भाई नई चैन बाइक की। भी मर गई है, बस यही रह गया था बस। घूम तो रहा है साइल। नहीं घूम रहा। अरे एक काम कर, ये ठोक मार, अरे इसे पेचकस के ठोक मारा तोड़े ये। लो भाई ठोका पीटी स्टार्ट होगी बाइक में। नहीं चाबी का भी जोर नहीं पड़ रहा। चल चल ना नहीं था, ये भी होगा। अरे बात थोड़ा सा तो हाल है। अच्छा रोक के एक ही तरफ घूम रहा है ना, अंदर ना बाहर हो रहा है। अंदर ना बाहर हो रहा है। नहीं भाई चैन सेट डलवाने आया था यहाँ पे, चैन सेट की जगह पे कुछ और ठप्पू बैठ गया है कि नहीं। ये वाला जो बोल्ट है ना भाई, ये वाला यहाँ पे जो लग रहा वो हो गया फ्री, मैंने लगवाया था देसी क्योंकि वो निकल गया था वहाँ से। गलती होगी कि नवा बोल्ट लगवाने जगह पे मैंने वही चढ़वा दिया। काम पे काम फंसते जा रहे भाई। ओल्ड मॉडल लगा है, सब कुछ है, सारा कुछ है। क्या सीन है, छोटा बड़ा है क्या कुछ?
सब सेम है। एक काम ठीक है, वो चैन सेट लग गया मेरा। दूसरा क्या, बोल्ट भाई खराब हो गए। अब देखते हैं कल अगर मिलता है तो ठीक है, वरना कुछ ना कुछ जुगाड़ बिठाएंगे, वरना फिर एक्सल निकाल के फिर दूसरा लेकर आना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरा लगेगा फिर इसमें। चैन सेट देख लो। बराबर है अलाइनमेंट बिल्कुल 0-0। जैक पे से उतार दे पहले। चलो तो भाई चैन टाइट हो गई है। या तो लोग जो भी लगना था भाई, बस समझ नहीं आ रहा बोलूं क्या मैं इसके यहाँ का। चैन ज्यादा टाइट तो नहीं है ना? अरे ठीक है चलिए, या कर दूं लूज थोड़ी सी। देख ले अपने एक हिसाब से मिनट मेरे। में तो थोड़ी देर अभी आकर रखी हुई है ना, थोड़ी सी चलेगी, साथ ही लूज होगी थोड़ी सी। ठीक है भाई, कोई यार दिक्कत तो अभी थोड़ा सो फाइनली गाइस चैन सेट तो लग गया है, ठीक है। लेकिन दिक्कत पता क्या एक होगी है कि इसका जो एक्सल वाला बोल्ट है भाई होगा ख़त्म, ख़राब होगा मतलब। अब देखते हैं भाई कल तक। कल अभी मैं दीपक की बाइक ले लूँगा, जाके दीपक की बाइक लेकर मैं ऑफिस जाऊँगा। और ये जो बाइक है ये अपना दीपक भाई रखेगा अपने पास, कल सुबह भाई लेकर आएगा बाइक। और जो भी एक्सल में बोल्ट वगैरह फंसा हुआ है वो काट कूट के और जैसे भी करेगा भाई कर लेगा भाई। वीडियो तो नहीं बन पाएगी लेकिन दिखा दूँ मैं आपको, बोल दूंगा अगर भाई मेहनत कर लेगा तो थोड़ी सी भाई मेरे लिए, ठीक है। बाकी चैन सेट लग गया है, अभी दीपक के पास जा रहा हूँ। बाकी चलते हुए भी आपको बता दूंगा आवाज़ पहले जैसी आवाज़ वगैरह आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है। वाइब्रेशन वगैरह कितने कम हो कितने नहीं हो बता दूँगा मैं आपको। एक बोल्ट जो फंस गया है, ठीक है, फ्री होगा पूरा, वो एक ही जगह पे घूम रहा है, बाहर नहीं आ रहा है, ठीक है। अब क्या है, अब हो सकता है वो चीज़ आवाज़ करे बस। जाओ भाई मारो भाई टेस्टिंग इसकी। सही बात है भाई, कर्म करने जाओ कांड भी हो जाता है। सो गाइस चैन सेट मैंने डलवा लिया है और आप लोगों को मैंने प्राइस वगैरह नहीं बताया। तो भाई प्राइस था भाई चैन सेट का 2580 रुपये का चैन सेट डला था अपना। और थोड़ा बहुत जो लेबर वगैरह लगा था क्योंकि मेरे बाइक का जो एक्सल था भाई उसका बोल्ट ख़राब हो गया था। तो भाई वो जो बोल्ट था भाई उसको निकलवाने में भी काफ़ी मेहनत लगी थी। तो लेबर वगैरह तो भाई आप लोग लेबर हटा दो, आप लोग लेबर तो आप कहीं से भी लगवाओगे भाई, आप सबकी अलग अलग लेबर होती है, ठीक है। और जो चैन सेट का प्राइस था वो था भाई 2580 रुपये। तो ये था कुछ आज का ब्लॉग। और मेरे चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई, क्योंकि अभी कुछ 33 के आसपास सब्सक्राइबर है मेरे चैनल पे। फटाफट से सब्सक्राइब कर लो यार, नए नए कंटेंट बन रखे हैं, बस एडिट करके ब्लॉग अपलोड करना है। और भाई इसके बाद भाई ना ब्लॉग कंटिन्यूसली आने वाले हैं, तो भाई सब्सक्राइब कर लेना भाई फटाफट से, नीचे बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना कि भाई नया ब्लॉग आते ही आप लोगों के पास सबसे पहले बेल आइकन मतलब नोटिफिकेशन बजे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम, जय भारत।